दोस्तों रॉयल इनफील्ड ने नई हंटर 350 को लॉन्च कर दिया है। 3 साल पहले लॉन्च की और भाई अब तक 5 लाख यूनिट बिक गई हैं। और अब 3 साल बाद कंपनी ने कस्टमर के फीडबैक को ध्यान में रखते हुए इसको अपडेट कर दिया है। ये नई वाली रॉयल इनफील्ड हंटर 350 हमारे साथ में खड़ी हुई है। प्राइसिंग की आज दोस्तों हम इसका साउंड टेस्ट करेंगे अभी, कैसे साउंड आ रहा है। इसका भी मॉडिफाई किया नहीं हुआ है।